तो आज हमारे पास आई हुई है रेंज रोवर इवोक। दोस्तों इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, हैंड ब्रेक लगाने पे एक नॉइज़ ऐसी आ रही है, तो आप देखिएगा। तो आपने सुना, डाउन करने पे भी और अप करने पे भी बहुत तेज़ी से चूं से आवाज़ आ रही है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, तो इसको हम सही करने वाले हैं बहुत ही ईज़िली तरीके से। तो चलिए इस वीडियो को हम इसमें स्टार्ट करते हैं और यहाँ से कर देते हैं पहले हैंड ब्रेक को डाउन, और एक हैंड ब्रेक को डाउन ही रहने देना है। तो मेन आपको प्रॉब्लम कहाँ से इसमें आ रही है दिखाता हूँ। इसकी जो हैंड ब्रेक है वो मोटर से है, मोटर से ही डिस्क ब्रेक है और इसी से ही ब्रेक लगती है, और अंदर से जब कमांड देते तो मोटर चलती है। तो जब एकदम लास्ट के टाइम पे और जब आउट होता है तब आवाज़ आती है चूं से। तो हमें इसमें क्या करना है, इसके हम पूरा पहले कैलिपर को बाहर निकालते हैं, फिर हम आपको दिखाते हैं इसमें मेन प्रॉब्लम क्या है। तो उससे पहले हमें इस कपलर को हटा लेना है ताकि हैंड ब्रेक फिर से लग ना जाए। तो मेन जो आवाज़ आ रही है इसमें यहाँ से आ रही है, देखिए ये जो निशान बना हुआ है ये दबा के रखता है, लास्ट में हल्का सा ये मूव होता है, इस वजह से चूं से आवाज़ आती है। फिर जब आप हैंड ब्रेक डाउन करते हैं तो फिर से चूं से आवाज़ आती है। तो इसमें हम क्या करेंगे, अच्छे से सैंड पेपर मारते हैं, और इस साइड भी देखिए और इधर भी, इसी की वजह से ये आवाज़ आ रही है। इसमें सैंड पेपर मार के पहले हम अच्छे से इसमें ग्रीसिंग करते हैं। तो फाइनली हमने पहिया को पूरा फिट कर दिया क्योंकि आवाज़ जा चुकी है, और आपको भी मैं सुना देता हूँ एक बार स्टार्ट करके। तो हो गई गाड़ी स्टार्ट। तो अब हम इसको करते हैं हैंड ब्रेक को डाउन। तो आप देखिए कोई भी वैसी आवाज़ नहीं आई है। अब हम हैंड ब्रेक को ओपन करते हैं, ये देखिए हैंड ब्रेक लग गई है। हैंड ब्रेक डाउन करते हैं, ये देखिए कोई भी आवाज़ नहीं आ रही, एकदम साइलेंट हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं आप भी खुद ही।